बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद है सब अच्छे और मज़े में होंगे। इस ठंड के मौसम में मुझे एक आज आपके साथ बहुत अच्छी रेमेडी शेयर करने का ख्याल आया। सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर कर लो। तो बस बाहर खड़ी थी, सोचा कि चलो भाई कैमरा उठाओ, थोड़ी सी अपने इस वेदर की वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूं, थोड़ी सी ठंडक आप लोगों के साथ शेयर करूं और मौसम को एंजॉय करूं और आपको बताऊं कि ये मैं जो आज ऑथेंटिक रेमेडी लेके आ रही हूँ इसका कितने बेनिफिट हैं। खांसी आपको चाहे किसी किस्म की भी हो, या चेस्ट इन्फेक्शन हो, या वैसे सीने में ठंड लग गई हो, या बलगम वाली खांसी, रेशे वाली खांसी, या ड्राई खांसी, किसी तरह की भी खांसी हो, इस रेमेडी को ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इस रेमेडी में बहुत ज़्यादा चीज़ें इस्तेमाल नहीं हो रही, सिर्फ 2 चीज़ें हैं और ये बड़ी कॉमन चीज़ें हैं। ये हर घर में इस्तेमाल होती हैं और ना भी इस्तेमाल हो लेकिन हमारे घर में होती ज़रूर हैं, ठीक है। स्पेशली एक जो चीज़ है वो अगर हम कम इस्तेमाल करते हैं लेकिन एक होती ज़रूर है। जो दूसरी चीज़ है वो हम खाने में भी इस्तेमाल करते हैं, इसलिए ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है कि जी हमने इस्तेमाल नहीं की, हमारे पास ये चीज़ नहीं थी, वो चीज़ नहीं थी। तो कमेंट्स में मुझे कुछ ऐसा फ़ीडबैक नहीं चाहिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, अपना फ़ीडबैक दीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दें, आपको कुछ नहीं जाता। मुझे तो फ़ायदा दे दें थोड़ा सा। मैं आपको इतना फ्री ऑफ कॉस्ट फ़ायदा दे रही हूँ, तो आप मुझे थोड़ा सा फ़ायदा दे दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चले आए अपनी इस ठंडे ठंडे मौसम में अपनी रेमेडी को स्टार्ट करते हैं। रेमेडी को गौर से सुनिएगा और वीडियो को गौर से देखिएगा तो ही आपको इस रेमेडी की समझ आएगी। अच्छा, ये जो मैं आपको रेमेडी आज बताने लगी हूँ, ये बच्चे बूढ़े नौजवान सब इस्तेमाल करते हैं, उम्र की कोई कैद नहीं है। लेकिन अगर आप तकरीबन 1 साल के बच्चे से लेकर मतलब पूरी एज तक, 60 साल तक, 70 साल तक, आप किसी भी एज में इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। अगर 1 साल से छोटा बच्चा है तो आप उसको ना दें, क्योंकि बच्चे ये चीज़ शायद ना खाएं, उनको थोड़ी सी करवाहट लगे, ठीक है। तो चलाएं रेमेडी को स्टार्ट करते हैं। अच्छा, इस रेमेडी में जो सबसे पहली चीज़ इस्तेमाल होनी है वो है अदरक। अदरक आपको पता है एंटीसेप्टिक होता है, ये हमारे स्किन के लिए, बालों के लिए, और इसमें बहुत से विटामिन्स पाए जाते हैं जो हमारी स्किन, बालों के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। मोटापे को कंट्रोल करता है और बहुत सी चीज़ों के लिए इफेक्टिव है। लेकिन यहाँ पे बात हो रही है खांसी के लिए। तो आपने ये करना है कि अदरक को अच्छी तरह से वॉश करके इसको पील ऑफ कर लेना है और तकरीबन ½ टीस्पून के करीब आपने अदरक लेना है। अदरक को अच्छी तरह से आपने फ़ाइन चॉप्ड करना है। फ़ाइन चॉप कर लें, कद्दूकस कर लें, जो भी आपका है वो कर लें। हल्का हल्का इसका पानी भी निकल आएगा साथ, ठीक है। इसका यानी कि जूस निकलेगा, रस निकलेगा, उसको भी आपने अपने बाउल में साथ ही रखना है। और इसके साथ जो दूसरी इंग्रेडिएंट्स है वो ये है हनी जो आपको पता है एक कुदरत का, हमारी तरफ से दिया, कुदरत की तरफ से दिया गया हमें एक अनमोल तोहफ़ा है। अगर हम रात में हनी छोटे बच्चों को 1 चम्मच खिला दें तो इससे ना तो चेस्ट इन्फेक्शन होता है, ना खांसी होती है, और ना ही सीने में खांसी वगैरह होती है, और ना ही सीना हमारा भारी होता है। अच्छा, अब हमने 1 टीस्पून हनी लेकर जो हमने क्रश किया है, अदरक क्रश किया है, उसके साथ इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। थोड़ा सा अदरक का रस भी निकल आएगा, वो रस भी हमने इसी हनी में अच्छी तरह से मिक्स करके वो आपने खा लेना है। मतलब तकरीबन ये 1 टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा। आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स करके पेस्ट बना के दोनों चीज़ों को यकजा करके इसको खिला देना, चाहे वो बच्चा हो, बड़ा हो, कोई भी हो। और इसके बाद आपने तकरीबन ½ कप के करीब नीम गर्म पानी पीना है। और ये रेमेडी आपने रात को सोने से पहले करनी है। हाफ़ नीम गर्म यानी आधा गिलास नीम गर्म पानी पीना है और पीकर आपने फिर सो जाना है। इसके बाद आपने कुछ नहीं खाना। तकरीबन 1 हफ़्ता आप मुसलसल इस रेमेडी को इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह ताला आपकी खुश्क खांसी, रेशे वाली खांसी, हर तरह की खांसी से आपको निजात मिल जाएगी। और जो बहुत इफ़ेक्टिव रेमेडी है ज़रूर कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आई है या नहीं भी आई, दोनों सूरतों में आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना है। और रेमेडी इस्तेमाल करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये मेरी आपको रेमेडी कैसी लगी, ठीक है। उम्मीद है कि अच्छी लगी होगी। बहुत इफेक्टिव रेमेडी है, मैंने ख़ुद भी इस्तेमाल की, अपने बच्चों को भी दी है, हस्बैंड को भी दी है, और बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रेमेडी है। चलती हूँ, दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह फिर आऊँगी किसी अच्छी मज़ेदार सी रेमेडी लेके, कोई अच्छी टिप लेके, या कुछ अच्छा सा और आपके साथ व्लॉग लेके। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। टेक केयर, बाय बाय।